ये देखिए हमारा 3 पोल का रोटरी स्विच है, जो कि स्टेबलाइजर या मिक्सी वगैरह में लगता है। इसका टेस्टिंग करके दिखाएंगे कैसे इसका टेस्ट किया जाता है। ये देखिए, अगर ये ख़राब हो जाएगा तो काम नहीं करेगा। इसको टेस्ट करने से पहले सबसे पहले इसको, ये कंटिन्यूटी है, इसको ऐसे देखिए, ये कंटिन्यूटी में मेरा लाइट जल रहा है। इसको टेस्ट करेंगे तो सबसे पहले ये हम एक पोल पर रखेंगे। ये वाला पोल है, सबसे पीछे वाला पोल है। ये देखिए, ये हम एक इस पोल पर रख दिए। इसके बाद हम एक इस पोल पर रखेंगे और हम रोटरी को घुमाएंगे। देखिए इसमें जल गया, यानी सही है। और फिर इसमें समाएंगे और फिर हम घुमाएंगे। देखिए ये भी जल रहा है। फिर बारी बारी से चेक कर लेना है इसमें भी लगाकर। देखिए ये भी सही है।